नमस्कार, आप देख रहे हैं हक की बात। आपके साथ मैं हूं अमिता। आज हम बात करेंगे दमोह की, जहां लोगों ने अपनी बुनियादी जरूरतों के खस्ता हालत को लेकर आवाज उठाई है और मुखर हुए हैं। रानी दमयंती की नगरी दमोह की 1.25 लाख की आबादी है। नुमाइंदों ने जीत के बाद कई दावे किए, लोगों को पानी देने के लिए जुझार परियोजना की शुरुआत भी की, जिसके तहत शहर में पानी की टंकियां बनाकर नई पाइपलाइन बिछाकर लोगों को पीने का पानी मुहैया करवाने की बात भी कही। लेकिन निजी कंपनी ने पाइपलाइन बिछाने का काम शुरू किया, 1 साल हो गया, लेकिन काम अब तक पूरा नहीं हो पाया। न लोगों को पानी मिला, न नल के कनेक्शन दिए गए, ऊपर से सड़कों पर गड्ढे करके छोड़ दिए गए, सो अलग। गर्मी में तो जैसे तैसे लोगों ने दिन काट लिए, लेकिन अब बारिश में आलम ये है कि पानी भरने से गड्ढों का पता नहीं चल पाता है, सड़कों पर चलना दूभर हो गया है। सड़कों पर गड्ढों की वजह से गंदगी पसरी हुई है, सो अलग। शिकायत कई बार हुई, लेकिन नगर पालिका ने कंपनी पर कोई कार्रवाई नहीं की, जिसके बाद लोगों ने नगर पालिका पर ही कंपनी से मिली भगत का आरोप लगा दिया। अब आलम यह है कि लोग सड़क पर उतरने की तैयारी में हैं। अपने हक के लिए, अपनी बात सुनाने के लिए लोग अब बाहर आ रहे हैं। दमोह शहर की समस्या जो हक की बात है कि जो सड़कें दमोह की हैं वो आज गड्ढों में तब्दील हो गई हैं। वजह एक ही है कि जो पाइपलाइन यहाँ पर बिछाई गई है, उस पाइपलाइन बिछाने वाली कंपनी द्वारा सड़कों का मरम्मत कार्य नहीं करवाया गया है और आज बरसात के इस मौसम में लोग गिरकर घायल हो रहे हैं और लोगों को बहुत परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। जी आप बताएं, किन किन परेशानियों का सामना भी आपको करना पड़ रहा है, साथ ही दमोह की जनता को करना पड़ रहा है? देखिए, मेरा ये कहना है कि जो भ्रष्ट सरकार थी भारतीय जनता पार्टी की, जिसने अपने बहन भाइयों को, भतीजों को ठेके दिए थे और धृतराष्ट्र की तरह जिन्होंने काम किया और हमारे शहर को बर्बाद करके और फिर वो निकल गए। आपने बहुत अच्छी बात रखी है, जिन्होंने पाइपलाइन बिछाई है उन्होंने पाइप तो डाले हैं, लेकिन पूरी तरह से हमारे शहर की रोडों को खत्म कर दिया है। इन्होंने जो आरोप लगाया है वो पिछली सरकार पर लगाया। इनका कहना है कि दमोह की जो सड़कों की बर्बादी की वजह है वो पिछली सरकार रही है, जिसने ये काम ऐसे कंपनी को दिया है जो मरम्मत कार्य नहीं करवा रहे। लेकिन मैं आपसे पूछना चाहूंगा, आखिर नगर पालिका को इस संबंध में क्या कार्रवाई करनी चाहिए? देखिए, अभी भी नगर पालिका भारतीय जनता पार्टी की पक्ष में है। उनके द्वारा जो पूरे शहर में पाइपलाइन बिछाई गई थी, उसका ठेका एक ही शर्त पर था कि आप जहां जहां सड़क खोदेंगे वहां पाइपलाइन डालकर द्वारा सड़क निर्माण करेंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। वो सड़क अभी भी खुदी हुई है और गड्ढे अड्डे में तब्दील हो गए, हर जगह पानी भरा है और निकलने के लिए लोग परेशान हो रहे हैं। अभी तक कोई कार्रवाई नहीं उस पर की गई है, ना अभी पानी भी नहीं आ रहा और वहां पर सड़क भी सही नहीं हुई। तो मेरा आरोप ये है कि वो ठेकेदार कौन है, वो कौन सी कंपनी है जिसे आपने दिया था, ना उस कंपनी का पता है, ना कौन क्या कर रहा है, कुछ समझ में नहीं आ रहा। इनका कहना है कि कंपनी के ऊपर कार्रवाई करना चाहिए। हमारे साथ इस समय नगर पालिका के पार्षद भी हैं, जो आखिर आपके वार्ड में भी ये समस्या है, पाइपलाइन बिछाई गई है, गड्ढे किए गए, उसके बाद पाइपलाइन बिछाई गई और उसके बाद उन गड्ढों को भरा गया, लेकिन सड़क का मरम्मत नहीं करवाई गई। आपके यहाँ के वार्ड में क्या स्थिति है और किस तरह आप इसको मैनेज कर पा रहे हैं? देखिए, मैं कल भी कलेक्टर महोदय के पास गया था, गांधी गिरी करके, क्योंकि फूल लेके गया था मैं कि सर आज समस्या खाली धर्मपुरा की नहीं है, 39 वार्डों की समस्या। स्थिति ये बनी, जो जयंती कंस्ट्रक्शन कंपनी जो दमोह में काम कर रही थी, करोड़ों रुपए के उसके पास ठेके हैं, लेकिन इसमें गलती कंपनी के साथ साथ उन नेताओं की भी जो इस कंपनी के साथ पार्टनर है। पूर्व के जो भी नेता हैं वो पार्टनर इस कंपनी में है और वो मनमानी तरीके से पाइपलाइन डलवाते रहे। उनके साथ साथ जो अधिकारी चमचागिरी करते रहे उन नेताओं के साथ कर्मचारी भी दोषी हैं उतने ही, क्योंकि जो दो कर्मचारी मॉनिटरिंग कर रहे थे उनने पूर्ण तरीके से मॉनिटरिंग नहीं की और कंपनी को छोड़ दिया कि आपको जैसा करना है, जिस वार्ड में जो करना है, मनमाने तरीके से वो लाइन डालते रहे। और आज बारिश हो गई, स्कूल खुल चुके हैं, बच्चे निकल रहे हैं, बुजुर्ग निकल रहे हैं, आए दिन परेशानियां हो रहे हैं, एक्सीडेंट हो रहे हैं और रोडों पे गाड़ियां धंस रही हैं, लेकिन शासन का, प्रशासन का उस ओर ध्यान नहीं है। मैंने तो कल भी कहा है कलेक्टर साहब से कि यदि 4 दिन के अंदर यदि इनमें मरम्मत कार्य शुरू नहीं हुआ तो एक उग्र आंदोलन होगा।
जैसा पार्षद जी का कहना है कि उनके द्वारा गांधीगिरी की गई और इन सड़कों की मरम्मत के लिए कलेक्टर को भी बताया गया, लेकिन इनने एक आरोप भी लगाया है कि जो कंपनी यहाँ पर ठेका कार्य कर रही है उसमें कई नेता भी मिले हुए हैं जो इस कार्य को देख रहे हैं, लेकिन उनके द्वारा अभी भी सड़कों की मरम्मत नहीं करवाई गई है। इनके वार्ड में भी यही स्थिति है, इनके वार्ड के जो निवासी हैं वो भी परेशान हैं, इसी तरह पूरे शहर के लोग भी परेशान हैं, उस सड़कों पर आने जाने में कतरा भी रहे हैं। हमारे साथ मौजूद हैं यहाँ पर भी एक पूर्व नेता भी हैं जो वरिष्ठ नेता हैं, इनके द्वारा बताएं आप किस तरह दमोह में ये समस्या आ रही है कि लोगों को सड़कों पर चलना दूभर हो रहा है और इस समस्या के लिए जिम्मेदार कौन है? इस समस्या के लिए जिम्मेदार भारतीय जनता पार्टी की जो हमारे यहाँ नगर पालिका अध्यक्ष बैठे हैं, जो कमीशन खोरी भी कर रहे हैं और जो ठेकेदार है यहाँ पे। अब ये भी देखने का विषय हो गया कि आप पाइपलाइन डाल रहे हैं, इसका ही भुगतान आपको मिल रहा है और संग साथ में रोड बनाने का भी इसमें ठेका है उनका, ठेकेदार का। तो रोड बनाने का भी भुगतान तो नहीं होता जा रहा, ये भी अब देखने का विषय है कि ऐसा ना हो, क्योंकि अपन देख रहे हैं कि जितनी बंदरबाट भाजपा में हुई है, अनाप शनाप पैसा जिस प्रकार से भ्रष्टाचार की भैंस चढ़ गया और आज भी चाहता जा रहा नगर पालिका में, हम देख रहे हैं। तो अब ये भी हम देखेंगे कि भैया रोड मेंटेनेंस का जो पैसा इनको साथ में भुगतान तो नहीं करते जा रहे और रोड वैसे ही वैसे ही डली है। अब इसमें जिला कांग्रेस कमेटी, हमारे जो नगर अध्यक्ष हैं और पूरी कांग्रेस इस विषय में जो समस्या विद्यमान है इसमें गंभीरता से सोचेगी और जो भी रणनीति होगी आगे के लिए नगर पालिका को जाकर के बताएंगे और उसके बाद अगर काम नहीं होगा तो उसका घेराव भी करेंगे नगर पालिका का। जैसा इनका कहना है कि ये सब जो कुछ हो रहा है ये कुछ मैनेजमेंट की कमी कह दें, कोई अधिकारियों की लापरवाही कहें, इन्होंने तो सीधा आरोप पिछली सरकार पर लगाया है। साथ ही वर्तमान जो यहाँ पर नगर पालिका में सरकार है उस पर भी इनका आरोप है कि इनकी वजह से सड़कों की ये दुर्दशा हुई। हमारे साथ एक नगर के वरिष्ठ नागरिक भी हैं, कांग्रेस कमेटी कार्यकारी अध्यक्ष, और ये बताएंगे आखिर क्या समस्या है। मेरा ये कहना है कि जब भी कोई कंस्ट्रक्शन कंपनी काम लेती है उसको जो शासकीय स्तर पर ठेका दिया जाता है उसकी कोई जो साइड होती है उसका सब इंजीनियर या इंजीनियर उस साइड का इंचार्ज होता है। अगर किसी भी प्रकार से कोई सड़क निर्माण जो पहले हो चुका है उसको खोद के अगर आप पाइपलाइन डालते हैं तो आपकी ये नैतिक जिम्मेदारी है कि उसको आप करिए। मैं कल नगर पालिका जाके उस साइड में जो नियुक्त था सब इंजीनियर उसकी जानकारी प्राप्त करूंगा और जानकारी प्राप्त करके आपको भी दूंगा। आप भी कृपया मीडिया में उस व्यक्ति का नाम, उस अधिकारी का नाम छापिए और ये जो भी हुआ है, जो भी गड़बड़ी हुई है उसको आप भी मीडिया के माध्यम से उजागर करिए। हम लोग भी कल माननीय विधायक महोदय के साथ सारी कांग्रेस कलेक्टर महोदय के पास जाके इस मुद्दे को उठाएगी, आपके संज्ञान में भी हम लाएंगे और कार्रवाई जो भी दोषी होगा उस पर कार्रवाई होगी। धन्यवाद। इनका कहना है कि कांग्रेस इस मुद्दे को जोर शोर से उठाएगी। वहीं एक पार्षद भी हमारे साथ मौजूद है नगर पालिका के, इनके वार्ड में भी यही समस्या है। पेयजल के लिए पाइपलाइन डाल दी गई है, उस पाइपलाइन डालने के बाद सड़क के जो गड्ढे थे उनको भरा गया, लेकिन जो समस्या यहाँ पर है वो समस्या भी दूर नहीं हुई है। आप बताएं पार्षद जी, आपके वार्ड में जो समस्या जा रही है, आप कैसे जनता के बीच जाकर इस समस्या के निराकरण की बात कर पा रहे हैं और कैसे जनता की समस्या को दूर कर पा रहे हैं? जनता से जुड़े हुए मुद्दे को लेकर आपने यह विषय रखा, उसके लिए धन्यवाद के पात्र हैं आप। पहले नगर पालिका भ्रष्ट नगर पालिका के नाम से दमोह की जानी जाती है। यह करोड़ों का खेल भारतीय जनता पार्टी की भ्रष्ट नगर पालिका ने किया है। ना जाने ऐसे कितने ही काम कर चुके हैं, इस पे हमने आपत्तियां भी दर्ज कराई हैं, लेकिन उनकी सरकार थी उस समय तक चल गया। लेकिन अब यदि कोई भी पेमेंट होता है तो हम लोग की जानकारी के बगैर नहीं होगा, चाहे जानकारी हमें पूरी लेनी पड़ेगी और रोक लगाएंगे ताकि भ्रष्टाचार की बलि न चढ़ जाए। ये पैसा जनता का पैसा है। आपने बहुत अच्छा मुद्दा उठाया। रोडों को मैं कहूँगा आपके माध्यम से निश्चित तौर पर पाइपलाइन जनती कंडक्शन को यह काम करना चाहिए। बरसात आ चुकी है, शीघ्र काम करें, नहीं तो उनका ठेका निरस्त कराएंगे। आप नगर पालिका में नेता प्रतिपक्ष भी हैं, किस तरह आप दबाव बनाएंगे और किस तरह इन सड़कों की मरम्मत के लिए उस कंपनी को काम के लिए आगे लाएंगे? हम नगर पालिका परिषद में जब अपनी बैठक में जाएंगे,
हमारे पार्षद एकजुटता के साथ काम करते हैं कांग्रेस के, और अपनी एकजुटता का प्रतीक देते हुए निश्चित तौर पर परिषद में इसका विरोध करेंगे और इसको उजागर करेंगे कितना करोड़ों का खेल हुआ है और भ्रष्टाचार की बलि कैसे चढ़ा है। निश्चित तौर पर दमोह के लोग बहुत परेशान हैं, लेकिन भ्रष्टाचार की बलि हम अब नहीं चढ़ने देंगे। नेता प्रतिपक्ष जो हमारे नगर पालिका के हैं, उनका कहना है कि हम उस भुगतान को रुकवाएंगे जो कंपनी को किया जा रहा है, क्योंकि जब तक सड़कों की मरम्मत नहीं होगी तब तक ये काम, जब तक पूरा नहीं होगा तब तक भुगतान नहीं होगा। और साथ ही इनका ये कहना है कि वो अपनी बात उठाने के लिए पूरे कांग्रेसी पार्षदों के साथ दबाव बनाएंगे। हमारे साथ नगर के एक वरिष्ठ नागरिक भी यहाँ पर मौजूद हैं। आप बताएं क्या समस्या जा रही है अभी शहर में? देखिए, जो शहर की समस्या है वो एक अतीतकालीन समस्या, पूर्व इतिहास से उपजी हुई समस्या है। पूर्व की सरकार जिसे शासन करना चाहिए था, लेकिन जब वो व्यवसाय करने में लग गई तो शहर की स्थिति गड़बड़ा गई। कहा जाता है कि जिस देश का, जिस नगर का शासक ही व्यवसायी हो जाए तो स्थिति अपने आप गड़बड़ा जाती है। पूर्व में इस शहर की सड़कें बनाने के लिए अलग ठेके हुए, फिर लाइन डालने के लिए अलग ठेके हुए। बाकायदा नगर पालिका में जो एक क्रम होता है जिसमें कि कोई ठेकेदार यदि सड़क के ऊपर कोई कार्य करता है तो उसे उसकी क्षतिपूर्ति और उसका पैसा जमानत के तौर पर जमा करना पड़ता है, और जब काम हो जाता है तो तत्काल प्रभाव से जहां उसने काम किया है उसकी मरम्मत करना पड़ती है। लेकिन शहर में पाइपलाइन तो डाली गई, एक अच्छी चीज हुई कि दमोह शहर की पेयजल समस्या को हल करने का प्रयास किया गया, लेकिन उस कार्यप्रणाली में जो नेता और तत्कालीन ठेकेदार बात का काम करना छोड़ दिया, और आज जब जहां जहां वो पाइपलाइन सीसी रोड को, डामर रोड को खोदकर डाली गई है, वहां पर आज अत्यधिक परेशानी दमोह की जनता को सामना करना पड़ रही है। आए दिन दुर्घटना हो रही है और काम केवल एक है, सेवा में कमी। नगर पालिका उदासीन है, पूर्णतः भ्रष्टाचार की गिरफ्त में है। अगर उन्होंने ठेकेदारों पर एक्शन लिए होते तो ये हम बुंदेलखंडी में कहते हैं बसकारा, बरसात लगने के पूर्व ये मरम्मत की जा सकती थी और ऐसे में ये बड़ी दुर्घटनाएं बचाई जा सकती थी। बच्चे स्कूल खुल गए हैं, स्कूल जा रहे हैं, लोग अपने ऑफिस जाते हैं। रोज प्रतिदिन हर कॉलोनी के, हर वार्ड के लोगों को ये समस्या का सामना करना पड़ रहा है। और आपके चैनल के माध्यम से हम एक दमोह के नागरिक होने के नाते अपने तमाम सारे नागरिकों की ओर से निवेदन करते हैं कि आप इस संबंध में नगर पालिका से और संबंधित नेताओं से ये प्रश्न जरूर करें कि क्या ये कार्य कानून के अंतर्गत, प्रक्रिया के अंतर्गत नहीं किए गए, और अगर नहीं किए गए हैं तो फिर हम एक जनहित याचिका ऐसे नेताओं, ऐसे ठेकेदारों, ऐसे अधिकारियों के विरुद्ध लाएंगे। अगर प्रशासन अपनी कार्यवाही नहीं करेगा तो आम जनता जनहित के माध्यम से, जन याचिका के माध्यम से अपनी कार्यवाही करेगी। इनका कहना है कि नगर पालिका की यह कार्यप्रणाली जो है वो लचीली है और इनके जो अधिकारी हैं वो काम करने में निपुण नहीं है। यही वजह रही कि दमोह में जो सड़कें हैं वो पाइपलाइन बिछाने के नाम पर गड्ढों में तब्दील कर दी गई। अब देखना यह है नगर पालिका कंपनी के ऊपर क्या कार्रवाई करता है और जनता को उनका हक मिल पाता या नहीं। 1.25 लाख की आबादी वाला दमोह शहर, यहाँ के बाशिंदे पेयजल की समस्या से परेशान रहते थे। जैसे तैसे यहाँ के पूर्व मंत्री द्वारा पेयजल की लाइन यहाँ पर डलवाई गई, साथ ही जुझाड़ घाट परियोजना का भी शुभारंभ करवाया गया। अब शहर में पाइपलाइन तो आ चुकी है, लेकिन ये पाइपलाइन भी एक अभिशाप बनकर दमोह वासियों के लिए आई है, क्योंकि जिस कंपनी ने यहाँ का ठेका लिया है उस कंपनी द्वारा सड़कों को खोदा गया और सड़क खोदने के बाद जब पाइपलाइन बिछाई गई, लेकिन सड़क मरम्मत का कार्य नहीं करवाया गया। बरसात का मौसम सामने है, ऐसे में जो सड़कें हैं वो गड्ढों में तब्दील हो गई हैं। चारों तरफ कीचड़ कीचड़ है, साथ ही पानी जमा है, राहगीर गिर रहे हैं, गिरकर घायल हो रहे हैं। लेकिन अपनी समस्या बताएं तो आकर कैसे बताएं। हमारे साथ इस समय मौजूद हैं नगर के गणमान्य नागरिक, वहीं पत्रकार बंधु भी हैं, वो समाजसेवी भी हैं, जो अपनी बात यहाँ पर रखने के लिए आए हैं और हक की बात में यही बताएंगे कि क्या समस्या उनके लिए है और दमोह के बाशिंदों के लिए है। जी आप बताएं कि क्या समस्या आ रही है अभी पेयजल संकट के लेकर, जो पाइपलाइन बिछाई गई थी, लेकिन पाइपलाइन बिछाने के बाद सड़क का मरम्मत का कार्य नहीं हुआ है, क्या समस्या?
गत 1 वर्ष पूर्व दमोह नगर पालिका द्वारा यहाँ सभी वार्डों में नई पाइपलाइन बिछाई गई और वहाँ जो पुरानी पाइपलाइन थी उसको वहाँ से अलग होना। साथ में उसमें यह निर्देशित थे कि जो पाइपलाइन वहाँ बिछाई जाएगी और पाइपलाइन से जो क्षति होगी, सड़क टूटेगी या कोई गड्ढे होंगे, उनको तत्काल भरा जाएगा और सड़क पुनः बनाई जाएगी। पर ऐसा नहीं हुआ है। तो इसी का कारण है कि आज वो जो बनाई हुई सड़कें थी वो धंस रही हैं पानी पड़ने से और वहाँ गड्ढों में से जहाँ लोगों को आवागमन में तकलीफ हो रही है, उसी के साथ साथ वहाँ पानी भी भर जाता है, जिससे मच्छर और गंदगी फैली। टूटी हुई सड़कों पे तो अब सफाई नगर पालिका द्वारा झाड़ू लगा के भी नहीं की जा रही। ऐसी सारे वार्डों में स्थिति बनी हुई है नगर के। और पानी की जो अभी तक नई पाइपलाइन चालू नहीं की गई है, कनेक्शन भी नहीं दिए गए हैं पुरानी पाइपलाइन का, और अभी भी 3 दिन में वहाँ नल खुलते हैं। विवेकानंद नगर कॉलोनी। धन्यवाद। विवेकानंद नगर कॉलोनी निवासी श्री पारासर जी हैं, उन्होंने बताया कि अभी भी नई पाइपलाइन का शुभारंभ नहीं हुआ है। पुरानी पाइपलाइन से पानी आ रहा है, लेकिन सड़कें हैं तो गड्ढों में तब्दील हो गई हैं। जी आप बताएं क्या समस्या है और क्या दमोह के बासिंदों के लिए परेशानी जा रही है? क्या है, पूर्व मंत्री जी के द्वारा विकास निर्माण के क्षेत्र में पाइपलाइन, शहर की सड़कों का काम, पानी की समस्या, सभी पर अच्छा काम किया गया। लेकिन जब टाउन प्लानिंग के हिसाब से अगर काम होता तो निश्चित तौर पर पहले जमीन की खुदाई, पाइपलाइन डालने का काम सब पहले कर लिया जाता, उसके बाद सड़कें बनाई जाती। पहले सड़कें बना दी गई, करोड़ों अरबों रुपए सड़कों पर लगा, अच्छी सड़कें बनी, लेकिन उसके बाद पाइपलाइन डालने का काम कराया गया तो वही सड़कें 1 साल के अंदर सारी खोद दी गई। पूरा शहर तितर-बितर हो गया, जगह जगह आवागमन में लोगों को दिक्कत हो रही। और खास बात यह है जो सामने है कि ठेकेदार के द्वारा जो पाइपलाइन डाली गई और सड़क को पूरी तरीके से मरम्मत करके सही करना था, वो काम नहीं हुआ। और शहर के अनेक वार्ड ऐसे हैं, अनेक सड़कें मुख्य मार्गों की ऐसी हैं जहां सब ऐसी स्थिति में पड़ा है कि जर्जर स्थिति है। अगर हैवी वाहन निकलेंगे तो निश्चित तौर पे वो बारिश में धंसेंगे और गंदगी फैल रही, शहर की सुंदरता भी खत्म हो गई। शहर की सुंदरता, ये सबसे बड़ा प्रश्न यहाँ पर सामने आया, क्योंकि आज से 1 वर्ष पहले दमोह शहर पूरे देश में सबसे गंदा शहर घोषित हुआ था। लेकिन जैसे तैसे नगर पालिका ने मेहनत की, लोगों ने सहयोग किया और आज जो 100 अंकों की रैंकिंग है उसमें दमोह पहुंच चुका है और गंदे शहर से बाहर आ चुका है। लेकिन जो सड़कें यहाँ पर खोदी गई हैं उससे यह तो निश्चित है कि यह जो स्वच्छता मिशन का रैंक है वो भी कम होगा। आप बताएं क्या समस्या आपको आ रही है और जो सड़कें खोदी गई हैं लोग कैसे परेशान हैं और क्या हो रहा है? काफ़ी खराब स्थिति है, बल्कि मैंने तो इसका विरोध भी किया था, तो मुझे आश्वासन दिया गया था कि नहीं ये इस रोड को मैं पुनः इसके बाद बना दी जाएगी। तो बनाई, कुछ लोगों को कनेक्शन भी कई प्लानिंग के साथ नहीं दिए, कई बार फिर रोड बना दी गई, फिर लोगों ने फिर कनेक्शन लिए, फिर खो दी गई। लेकिन आज स्थिति वैसी की वैसी है, दलदल में तब्दील हो चुकी है मेरी गली। मैं चोलवाड़ नंबर 9 से बिलोंग करता हूँ और काफ़ी स्थिति खराब है। चलने फिरने में, बच्चों को स्कूल जाने में पानी भर रहा है, वही मच्छर वाली स्थिति है। इससे आने वाले समय में मैं समझता हूँ कि मलेरिया और डेंगू जैसे रोगों का साम्राज्य स्थापित हो जाएगा। शीघ्र ठीक किया जाए तो ज़्यादा अच्छा है। बीमारियां पैर पसारेंगी, यह इनका कहना है। और ये निश्चित है कि अगर पानी भरा रहेगा तो मच्छर पनपेंगे और मच्छर पनपेंगे तो बीमारियां भी शुरू हो जाएंगी। आप बताएं, आप कहाँ से बिलोंग करते हैं? मैं विवेकानंद नगर कॉलोनी दमोह में रहता हूँ और विगत 1 वर्ष पूर्व जो है पाइपलाइन बिछाने के लिए जो नाली खोदी गई थी उसमें ना तो पुनः उसको भरा गया, ना मुरम डाली गई, ना ही जो है उस रोड को बनाया गया। आज स्थिति ये है कि बच्चों को स्कूल जाने में ऑटो वाले भी अंदर नहीं जा रहे हैं, बच्चे कीचड़ में मतलब वो होके स्कूल जा रहे हैं। कृपया निवेदन है कि शीघ्र अतिशीघ्र इस रोड को नाली सफाई करवाएं, रोड बनवाएं, ताकि बच्चे स्कूल जा सकें और नागरिकों के लिए आवागमन का साधन सुलभ हो सके। जैसा इनका कहना है कि सबसे ज्यादा परेशानी बच्चों को हो रही है, जो स्कूल जा रहे हैं उनको कीचड़ से होकर जाना पड़ रहा है, क्योंकि सड़कों पर पानी भरा हुआ है, गड्ढे हो गए हैं और ये भी हो सकता है कि उनका वाहन वहां फंस जाए और वो गिर जाए और गिरकर घायल भी हो सकते हैं।
इस समय हमारे साथ मौजूद हैं जिला भाजपा मीडिया के मीडिया प्रभारी मनीष तिवारी जी। ये बताएंगे आखिर क्या वजह है, क्यों ठेकेदार द्वारा ये काम नहीं करवाया गया, क्यों नगर पालिका इसमें अपनी रुचि नहीं दिखा रही है जिससे जनता को परेशानियों से मुक्ति मिल सके। देखिए, सबसे पहले तो मैं इस बात को स्वीकार करता हूँ कि कहीं ना कहीं ये जो पाइपलाइन खोदने के कारण गड्ढे हुए हैं उनके काम में थोड़ी सी गति उतनी नहीं जितनी होनी चाहिए। इसके कारण लोगों को दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। परंतु जागरूक नागरिक होने के कारण मैं आपसे एक बात और बताना चाहता हूँ। दमोह में लगभग 200 किलोमीटर की लाइन 39 वार्डों में डाली जानी थी, जिसमें लगभग 160 किलोमीटर की लाइन जो पाइपलाइन है लगभग पूर्णतः डाली जा चुकी है और ठेकेदार को भी उसी का काम मेंटेनेंस का करना था। पर उसके साथ साथ उसको लगभग जो नए कनेक्शन है 9,500 नए कनेक्शन में उसमें भी उसको जुटाया गया है कि आप ही उसके नए कनेक्शन भी देंगे। तो हो सकता है थोड़ा सा सब काम की गति थोड़ी प्रभावित हो रही हो, परंतु हमें कहीं ना कहीं स्वीकार करना होगा कि अभी तक ऐसी कोई टेक्निक नहीं आई है कि बिना आप गड्ढे खोदे, बिना सड़कों को खोदे आप हवा में कहीं लाइन डाल दें। तो जब इतना बड़ा काम होगा आज़ादी के बाद, और मैं तो कह रहा हूँ अंग्रेजों के समय के पहले, राजा महाराजाओं के समय के पहले भी दमोह में कभी इतना बड़ा काम नहीं हुआ पानी की समस्या के क्षेत्र में। लगभग दमोह में आज़ादी के पहले 17 टंकियाँ थी, जिसमें से 12 टंकी केवल हमारे पिछले सालों में बनाई गई हैं और पानी की समस्या को पूर्णतः हल करने का प्रयास भी आदरणीय पूर्व मंत्री जयंत मलैया जी के द्वारा किया गया है, भारतीय जनता पार्टी की नगर पालिका के द्वारा किया गया है। और आपको बताऊं, इतना शुद्ध पानी 120 TDS से कम 0.3 क्लोरीन वाला पानी हमारी नगर पालिका के द्वारा दिया जा रहा है। आप अगर कभी चाहें तो जाकर चेक कर सकते उस पानी को। मतलब ये ऐसे कुछ काम है कि जिनसे हमारे भविष्य का निर्माण होना है। उसमें थोड़ी सी अगर दिक्कतें हो रही हैं तो मैं दमोह को भारतीय जनता पार्टी नगर पालिका की तरफ से और अपनी तरफ से उनसे क्षमा याचना करता हूँ। और मैं बताना चाहता हूँ ये बहुत बड़ा और आधुनिक काम है। दमोह की 17 टंकी में सेंसर लगाए जा रहे हैं, आपको बताएं, और उसकी LED यहाँ पर जो कंट्रोल रूम रहेगा उसका फिल्टर प्लांट पर रहेगा, जिसमें कहीं ना किसी तरीके से कोई दिक्कत ना आए, पानी में कमी ना रहे, फिल्टर से पानी अच्छे से पहुंचे। तो जब इतना बड़ा काम होगा और इतना आधुनिक काम होगा तो थोड़ी बहुत दिक्कतें जाएंगी। मैं आपसे पुनरुद्ध करूंगा कि सभी लोग उसमें सहयोग करें आने वाले उसका। और एक बात और बताना चाहूँगा, अगस्त 2019 तक का समय ठेकेदार के पास है, वो पूरा प्रयास भी कर रहा है कि उस सड़कों पर अच्छे से कर पाए। हम लोग पूरा दबाव बना हुए हैं और जनता को पूरा विश्वास दिलाते हैं कि जल्द